हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू A24 नॉलेज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो अपडेट आपको लगातार मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स कांस्टेबल की जो वैकेंसी आपकी निकली हुई है 10वीं पास कैंडिडेट के लिए, तो उसका ऑनलाइन फॉर्म का लिंक स्टार्ट हो चुका है। तो आप इस फॉर्म को जो है 1 तारीख से भरना आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इसको, अगर आप एलिजिबल हैं और भरना चाहते हैं तो आप इसको भर सकते हैं। तो इसके लिए आपको आना होगा हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में, वहां पर आपको लिंक मिलेगा jobrasta.com का। वहां पर आपको इसकी सारी डिटेल हमने प्रोवाइड करा दी है बाय पोस्ट आपको सारी डिटेल आपको यहां पर मिल जाएगी। साथ में आपको रजिस्ट्रेशन का, लॉगिन का, ओटीपी वेरिफिकेशन का, अन्य डिटेल जो है सारी आपको यहां पर अवेलेबल है। आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी चेकआउट कर सकते हैं। तो सारी डिटेल हमने आपको यहां प्रोवाइड करा दी है। यदि आप एलिजिबल हैं और फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपको यहां पर सबसे पहले रजिस्टर करना होगा। तो फ्रेंड, यहां पर हम जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो हमको करना होगा न्यू रजिस्ट्रेशन, जिससे हम डायरेक्टली पहुंच जाएंगे इसके रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर। यहां पर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाएगा ग्रुप की वैकेंसी के हिसाब से कि आप किस ग्रुप के लिए आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं। तो ग्रुप के नीचे आपको यहां पर रीजन मिल जाता है। तो आप जिस रीजन से हैं उससे अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अपनी इच्छा से इसको अप्लाई कर सकते हैं। मान लीजिए हमको ग्रुप डी में अप्लाई करना है तो हम ग्रुप डी यहां पर चूज कर लेते हैं, क्योंकि हमको रीजन जो है यहां पर ग्रुप डी वाला चूज करना है। अब हमने इस पर जैसे ही क्लिक किया, उसके बाद हमारा जो आपके सामने इंस्ट्रक्शन है वो ओपन हो जाएंगे। तो आप इन इंस्ट्रक्शन को आराम से पढ़ लीजिए और उसके बाद आपको यहां पर टिक करना है दोनों की दोनों जगह पर। और यहां पर आपको टिक करने के बाद आपको सबमिट करना होगा और उसके बाद ही आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने ओपन होगा। तो यहां पर सबसे पहले जो ऑप्शन है वो आपके नेम का है। तो देखिए, यहां पर 2 बार आपको नेम की एंट्री करनी होगी और नेम आपका ध्यान रखिएगा 10वीं की जो मार्कशीट है उसके हिसाब से आपका होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो 10वीं की मार्कशीट में जो आपका नाम है वो आप एंटर कर दीजिए 2 बार। उसके बाद फ्रेंड्स आपकी डेट ऑफ बर्थ है। तो डेट ऑफ बर्थ फ्रेंड्स आपको यहां पर ध्यान रखनी होगी कि आपकी जो उम्र है वो 18 से 25 साल के बीच होनी चाहिए और जो उम्र है वो काउंट होगी आपकी 1/1/2019 को। तो तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं जब आप इतनी उम्र में हैं। और यदि आप SC ST OBC कैंडिडेट हैं तो आपको जो अपर एज में छूट मिलती है वो आपको यहां पर मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, उसके बाद जो आपका ऑप्शन है वो है आपके जेंडर का। तो अपना जो जेंडर है वो आप यहां चूज कर लीजिए। उसके बाद आधार कार्ड स्टेटस है। तो यहां पर आपके पास 3 ऑप्शन आते हैं। आई डू नॉट हैव आधार कार्ड का, आई हैव आधार कार्ड और आई हैव अप्लाइड फॉर आधार कार्ड। आपके पास आधार कार्ड है तो आप इस पर क्लिक कीजिए, अपने आधार कार्ड की संख्या डाल दीजिए। और यदि आपने अप्लाई कर दिया है तो आप यहां पर अप्लाई पे क्लिक कर दिए और यहां पर अपना जो एनरोलमेंट नंबर है वो आप यहां पर डाल दीजिए। तो हमने यहां पर अपना जो 12 अक्षरों का जो आपका आधार कार्ड नंबर होगा वो हम यहां पर डाल देंगे। उसके बाद है अपने फादर नेम और मदर नेम। ये सारी आपकी 10वीं की मार्कशीट के हिसाब से चलता है, तो उसी हिसाब से आपको यहां उसकी एंट्री करनी होगी। उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो है आपका रोल नंबर का है जो 10वीं की मार्कशीट का है। तो आपका जो 10वीं की मार्कशीट है उसका जो रोल नंबर है वो आपको यहां पर डालना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स जो ऑप्शन है वो आपके ईयर का है। तो आपने इसको कब पास किया है वो आपको यहां बताना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका मोबाइल नंबर है, 10 अक्षरों का मोबाइल नंबर है वो डाल दीजिए। उसके बाद उसको वेरीफाई कर दीजिए और आपकी जो ईमेल आईडी है वो डालना है और उसके बाद उसको दोबारा से कंफर्म करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने आता है कैप्चा कोड। तो देखिए, जो कैप्चा कोड है वो आपको एंटर करना होगा। यहां पर आई टिक पे आपको क्लिक करना होगा और क्लिक टू कंटिन्यू करना होगा। पर एक बार फिर भी आप यहां पर, क्योंकि प्रीव्यू दिखाएगा ही, पर आप फिर भी एक बार दोबारा इस चीज को चेक कर लीजिए। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, क्योंकि इन पे जो है आपके ओटीपी जाएगी और उस ओटीपी को वेरिफिकेशन करना होगा। उसके बाद ही आप दोबारा जो नेक्स्ट स्टेप है वहां पर चल पाएंगे। तो इसके लिए आपको इन चीजों का ध्यान रखना होगा कि आपका जो मोबाइल नंबर है और ईमेल आईडी है वो एक्टिव हो और बिल्कुल सही आपने इसकी एंट्री की हो, तभी आप इसको आगे प्रोसीड कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, वहां से प्रोसीड करने के बाद आपके सामने रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन का एक बॉक्स खुलता है। यहां पर आपको अपनी सारी डिटेल आपको यहां पर शो हो जाएंगी। तो ये ध्यान रखिएगा, यहां पर कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, आप इसको एडिट नहीं कर पाएंगे। अगर आपको कोई भी गलती है तो आप यहां पर कह दीजिए मैं कुछ विवरण में बदलाव करना चाहता हूं, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। और यदि मान लीजिए कोई भी अगर गलती नहीं है, बिल्कुल सही सारी इंफॉर्मेशन है, तो आई हैव वेरीफाइड पर क्लिक आपको करना होगा। तो जैसे ही आप यहां पर क्लिक करेंगे आपके सामने सबमिट का जो है ऑप्शन खुल जाएगा और सबमिट करने के बाद आपके मोबाइल पर और आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगा। तो यहां पर वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन है। मान लीजिए आपके पास हैंड टू हैंड ओटीपी नहीं आता है तो आप यहां से अगर लॉग आउट भी कर देते हैं तो बाहर ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई ओटीपी का, तो आप उसके थ्रू भी वहां से ओटीपी को जो है वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहां पर हमको सीधे यहां पर वेरीफाई थ्रू ओटीपी के माध्यम से सत्यापन पर क्लिक करना है, क्योंकि हमारे जो ईमेल आईडी है और मोबाइल है उस पर जो है आपका ओटीपी आ चुका है। तो यहां पर ओटीपी आ चुका है तो आपको सबसे पहले आपकी जो ईमेल आईडी है जो आपने वहां पर डाली है वो आपको यहां पर एंटर करनी होगी।
और उसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो ईमेल आईडी और मोबाइल पर जो ओटीपी प्राप्त हुआ है तो ये यूनिक आया होता है, तो हर किसी के अलग अलग आता है, तो वही आपके हिसाब से जो भी आपके आया है वो आपको यहाँ एंटर करना है। अब ये ध्यान रखिएगा, मोबाइल नंबर वाले में मोबाइल नंबर की और ईमेल आईडी वाले में ईमेल आईडी वाली ही ओटीपी आपको यहाँ एंटर करनी है। उसके बाद आपको कैप्चा कोड यहाँ पर जो दिया गया है वो करना है और सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने रजिस्ट्रेशन नंबर जो है आपका वो ओपन हो जाएगा। तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपको यहाँ पर सीधे सिंपली यहाँ पर लॉगिन पे बटन पर जो है क्लिक करना है जिससे हम इसकी नेक्स्ट प्रोसीड कर सकें। तो यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको डालकर आपको कैप्चा कोड डालना है और लॉगिन कर लेना है। तो फ्रेंड्स लॉगिन करने के बाद आपके सामने जो पार्ट 2 है इसका एप्लीकेशन पेज का, उसका जो है ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाता है। तो यहां पर सबसे पहले जो आपका ऑप्शन पूछा गया है वो है आपकी ट्रेड। तो आप किस ट्रेड में जो है फॉर्म फिल करना चाहते हैं उसके हिसाब से जो ट्रेड है आपकी वो आप यहां से छाट सकते हैं। और उसके बाद है फ्रेंड्स आपकी नेशनलिटी, तो अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट कीजिए। आपका जो रिलीजन है वो आपको सेलेक्ट करना है। कम्युनिटी जो है आपकी जनरल, SC ST OBC वो आपको यहां पर सेलेक्ट करना होगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से जनरल सेलेक्ट कीजिए, यदि मान लीजिए आप SC या ST OBC कैंडिडेट है, मान लीजिए SC कैंडिडेट है तो SC सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको जो अपनी कास्ट है वो आपको यहां पर लिखनी होगी। उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो स्टेट है, किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो स्टेट आपको चूज करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना डिस्ट्रिक्ट जो है जहां से आप बिलोंग करते हैं वो आपको यहां पर चूज करना होगा। फिर उसके बाद आपसे ऑप्शन पूछेगा कि आप मुफ्त यात्रा सुविधा लेना चाहते हैं, तो आपको यहां पर यस करना होगा। जैसे ही आप यस करेंगे उसके बाद आपकी जो कास्ट सर्टिफिकेट नंबर है, जाति प्रमाण पत्र संख्या है, डेट ऑफ इशू है, इशूड किसने किया है उसको, तहसीलदार ने, रीजनल तहसीलदार ने, वो आपको करना है। और उसके अलावा आपका जो नियर जो रेलवे स्टेशन है वो आपको एंट्री यहां पर उसकी करनी है, जैसा आप यहां देख सकते हैं। तो ये चीजें आपको यहां पर एंट्री करनी होगी यदि आप छूट चाहते हैं। यदि आप छूट नहीं चाहते, नो करेंगे, तो उसके बाद आपको ये जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपको डालने की जरूरत यहां पर नहीं पड़ेगी। तो अब यहां पर आपकी कैटेगरी वाइज आपको ये चीजें चुननी होंगी। अब बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी की। देखिए ओबीसी दो तरह की होती है, आपकी नॉन क्रीमी और एक क्रीमी लेयर। तो फ्रेंड जो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर होता है उसमें आपको जो है आरक्षण मिलता है जो कि ओबीसी के दौरान आपको मिलता है। अगर आप ओबीसी क्रीमी लेयर सेलेक्ट करते हैं तो आपको जनरल में ही काउंट किया जाएगा, क्योंकि ओबीसी आरक्षण हेतु आप पात्र नहीं होंगे। तो इस चीज का आपको यहां पर ध्यान रखना होगा। पर आपको अपनी जो कास्ट है ओबीसी के अंदर वो आपको यहां पर एंट्री उसकी करनी होगी, स्टेट चुनना होगा, डिस्ट्रिक्ट चुनना होगा। अब जो छूट है रेलवे में वो आपको छूट मिलती है SC ST को आने जाने की, तो उस चीज के हिसाब से आपको यहां पर अपनी चीज सेलेक्ट करनी है और अपनी डिटेल यहां पर फिल करनी है। यदि आप एक्स सर्विसमैन है तो यस या नो आप यहां कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी फ्रेंड्स फर्दर डिटेल्स है वो आपको यस या नो यहां पर आपको करनी है। अब है इंपॉर्टेंट ऑप्शन जो कि आपके आर्थिक पिछड़े वर्ग से संबंधित है। यदि आप इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लास से रिलेटेड है तो आपको यस यहां पर करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपसे पूछता है कि क्या आप फीस में छूट लेना चाहते हैं, मुफ्त छूट या रिफंड लेना चाहते हैं, तो आपको यहां पर यस या नो आपको करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने प्रमाण पत्र संख्या और डेट ऑफ इशू जारी करने की तिथि आपको यहां पर एंटर करनी होगी। और ईबीसी का जो सर्टिफिकेट है, जो छूट लेने का सर्टिफिकेट है, वो आपको हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है वहां पर मिल जाएगा। तो आपको उसको कंप्लीट करना होगा और सर्टिफिकेट आपको इशू करवाना होगा। और मान लीजिए आप यहां पर पिछड़े वर्ग से संबंधित नहीं है तो आपको यहां पर नो करना है। अब यहां पर जो अन्य डिटेल है वो भी आपको यस या नो कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आगे चलते हैं तो नेक्स्ट डिटेल आती है आपके प्रेफरेंस की। तो यहां पर आपको प्रेफरेंस देना होगा, क्योंकि आपने जो ग्रुप डी चुन किया है तो उस ग्रुप डी के अंदर कौन कौन से रीजन जो आएंगे उनमें से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप सीट वाइज सेलेक्ट कर सकते हैं। यह आपके ऊपर डिपेंडेड है, इसमें कोई और कुछ बताने की कुछ चीज है नहीं। अब यहां पर जब हमने सारे सेक्शन जो है सेलेक्ट कर लिए हैं, उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ऑप्शन है वो है आपके मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट का। तो यहां पर आपको जो 10वीं की मार्कशीट की डिटेल है वो आपको यहां एंटर करनी है। अब आपका जो स्टेट बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड है, वो अपने हिसाब से जो आपकी 10वीं की मार्कशीट में है उसके हिसाब से आपको यहां पर उस चीज की एंट्री करनी होगी। तो यहां पर आपको अपनी परसेंटेज सीजीपीए ग्रेड आपको छाटना है। मान लीजिए आपकी परसेंटेज तो परसेंटेज लिख दीजिए, सीजीपीए है तो सीजीपीए लिख दीजिए। तो आपके परसेंटेज के हिसाब से यहां पर उस चीज को आगे गणना की जाएगी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स यूजी डिटेल्स की। यदि देखिए अनिवार्य नहीं है, यदि आप शो करना चाहें कि आपने क्या कर रखा है तो आप यहां पर उस चीज की एंट्री कर सकते हैं। आप किस स्टेट से किया है, किस डिस्ट्रिक्ट से किया है, कब पास किया है, वही परसेंटेज सारी डिटेल आपको यहां पर शो करनी है। तो ये अनिवार्य नहीं है, आप करना चाहें तो इस चीज को एंट्री कर सकते हैं। 10वीं की भर्ती है तो 10वीं की डिटेल तो आप लोगों को डालनी ही पड़ेगी। अब बात करते हैं अदर डिटेल्स की। तो यहां पर आपको अपनी मातृभाषा जो है वो यहां पर चूज करनी है। उसके बाद फ्रेंड्स जब आप मातृभाषा चूज कर लेंगे उसके बाद आपसे पूछेगा परीक्षा हेतु अंग्रेजी के अलावा आप अंग्रेजी डिफॉल्टर लैंग्वेज है, इसके अलावा आप कौन सी लैंग्वेज में पेपर देना चाहते हैं तो वो आपको यहां सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपका एड्रेस का ऑप्शन, तो यहां पर आपका जो फुल एड्रेस है वो चूज कर लीजिए। आपका स्टेट हो गया, आपका डिस्ट्रिक्ट हो गया, क्लासिफिकेशन हो गया, सिटी टाउन या विलेज में कहां आप निवास करते हैं। उसके बाद सिटी टाउन विलेज कौन सा है वो आ जाएगा और उसके बाद आपका पिन कोड है वो आ जाएगा।
तो ये तो आपका बेसिकली एड्रेस है, तो वो आपको जो एड्रेस है वही आपको यहाँ पर पुट करना है। अब बात करें सारी डिटेल फिल हमने यहाँ पर कर दी है। अब आपको डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड जैसे ही वहां सबमिट आप कर देंगे तो यहाँ पर आपको जो सेकंड ऑप्शन है वो है आपके शुल्क प्रतिपूर्ति का, मीन जो आपकी फीस वापस होगी उसके लिए आपको बैंक खाते की डिटेल आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। तो यहाँ पर क्या क्या चीजें आपको इनपुट करनी है, क्या क्या चीजें फिल करनी है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले आप देख सकते हैं आपके खाता धारक का नाम। तो आप अपने जो खाता धारक है उसका नाम यहाँ पर लिख दीजिए कि आपका खाता किस नाम से है। उसके बाद आपका खाता नंबर उसको कंफर्म करना है। आईएफएससी कोड इंपोर्टेंट पॉइंट करता है, तो आईएफएससी कोड आपकी जो पासबुक है उसमें देख सकते हैं। नहीं मिलता है तो आप गूगल पे सर्च कर लीजिए, जो आपकी ब्रांच नेम है उसके हिसाब से आपको अपना आईएफएससी कोड मिल जाएगा और उसको दोबारा से एंटर कर लीजिए, क्योंकि बार बार मैं एंटर क्यों करवा रहा है कि जिससे आपको गलती ना हो। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहां पर करने के बाद देखिए आई हियर बाय पे क्लिक करना है और सेव अकाउंट डिटेल पे आपको क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स उसके बाद जो आपका ऑप्शन आता है वो है आपके परीक्षा शुल्क के भुगतान का। तो यहां पर आपको जो स्टेप है आपका जो आपको पे फीस करनी होगी, तो यहां पर आपको पेमेंट मोड मिलता है। तो आप बैंक के थ्रू या पोस्ट ऑफिस के थ्रू जो है इसको जमा करा सकते हैं। हम इसको बैंक के थ्रू कराएंगे तो हम यहां पर बैंक पे क्लिक कर देते हैं, जिसके बाद जो सेकंड स्टेप है वो आपका ओपन हो जाएगा, जिसमें पे नाउ पे आपको क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स पे नाउ करने के बाद आपके सामने यहां पर नेट बैंकिंग का, क्रेडिट कार्ड का या डेबिट कार्ड का या एसबीआई ब्रांच का ऑप्शन ओपन हो जाता है। तो फ्रेंड्स यदि आपके पास स्टेट बैंक डेबिट कार्ड है तो आप यहां पर क्लिक कर लीजिए, यदि अदर बैंक डेबिट कार्ड है तो आप यहां पर क्लिक कर लीजिए। तो आपका जो ऑप्शन है यहां पर क्लिक हियर का, तो इस पे आपको क्लिक करना है, जिससे जो आपका डेबिट कार्ड का ऑप्शन है वो आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहां पर फीस शो होती है, उसके बाद फीस आपको कंफर्म करनी है और फीस को पे कर देना है।